first video of quadratic equation, one thing was left to explain, that is the nature of roots. There are three types of quadratic equation where the nature of roots are different. Like there is a term discriminant, एक term होता है discriminant जिसको d से denote किया जाता है. It is denoted by d. So what is d? d equals to b square minus 4ac. d equals to b square minus 4ac. Okay. If d is greater than 0, then roots are real and unequal. If d is less than 0, roots are imaginary. If d is equals to 0, roots are real and equal. तो d जब 0 से बड़ा होगा तो रूट्स रियल होगा और अनइक्वल होगा. दोनों रूट्स डिफरेंट निकलेंगे x का वैल्यू. d जब 0 से छोटा होगा रूट्स इमेजिनरी होगा, यानी कि कोई रूट नहीं निकलने वाला. d इक्वल्स टू अगर 0 हुआ रूट्स रियल होंगे और इक्वल होंगे, दोनों रूट्स इक्वल होंगे. तो इस पे आते हैं. लाइक दिस वन, d equals to b square, that is minus 5 square minus 4, a is 1, c is 6. So 25 minus 24 equals to 1. d equals to d greater than 0. d greater than 0. तो इसके क्या होंगे? रूट्स आर रियल, रियल रूट्स होंगे और अनइक्वल होंगे. चलो रूट्स निकाल के देख लेते हैं. So for the roots, formula method is x equals to minus b plus minus b square minus 4ac divided by 2a minus b, that is minus minus 5. So minus minus 5 minus minus plus 5 plus minus root over b square, that is minus 5 का square minus 4ac. a is 1, c is 6. Okay, divided by 2 into 1. This equals to 5 plus minus 25 minus 24 divided by 2. That is 5 plus 1 plus minus 1 by 2. इसको लिख सकते हैं 5 plus 1 by 2, 5 minus 1 by 2. That is 6 by 2, 4 by 2. That is 2 3 ja 3, 2 2 ja 2. So there are two different roots. 3 and 2 both are different. That's why two different roots. क्योंकि देखो 0 से बड़ा हुआ तो रूट के अंदर कोई वैल्यू आएगा जिसको निकालना पड़ेगा, यानी कि प्लस माइनस करना पड़ेगा. इसीलिए रियल अनइक्वल रूट्स लिख देंगे. अब आते हैं इस वाले में आते हैं. नहीं, इसमें आता है. ये हो गया. So this one, x square minus 3x plus 6 equals to 0. Okay, so x minus b plus minus b square minus 4ac divided by 2a. So here minus b means minus minus 3, minus 3 now, minus minus 3 plus minus b square is minus 3 to the power 2. Minus 4, a is 1, c is 6. So here 3 plus minus root over 9 minus 24 divided by 2 is equals to 3 plus minus root over
What is root over this? Minus 9, 11. That is 15, no? Minus 15. So root of 15 can't be determined. This is imaginary. क्योंकि माइनस का रूट नहीं निकाल सकते हैं, इसलिए क्या होगा, ये इमेजिनरी होगा। तब कब हो सकता है, देखो रूट के अंदर 0 से छोटा आएगा, माइनस होगा, यानी कि ना प्लस माइनस कर सकते हैं ना इसको तोड़ सकते हैं, तो ये इमेजिनरी रूट होगा। रूट बोल के इमेजिन कर लेंगे। दैट इज द रीजन फॉर द इमेजिनरी रूट्स। नेक्स्ट वन, दिस वन इज 2x square minus 4x plus 2. Okay, equals to 0. So to find the value of x, minus b plus minus b square minus 4ac divided by 2a. So minus b, that is minus b means minus 4 plus minus b square is minus 4 to the power 2 minus 4 into a is 2 into b, c is 2, okay, divided by 2a. This equals to 4 plus minus root over 4 4 ja 16, 4 2 ja 2 ja, that is minus 16 divided by 2a. That means equals to 0. D, ये क्या है, b square minus 4 means discriminant, and discriminant 4 plus minus रूट ओवर 0 डिवाइडेड बाई 2 है। अब देखो रूट के अंदर 0 आएगा, रूट 0 इज 0, यानी कि प्लस माइनस करना ही नहीं पड़ा, यानी कि क्या होगा, 4 बाई 2a, दैट इज 4 बाई 2 इंटू 2, दैट इज 4 बाई 4, दैट मीन्स 1। तो एक ही आया रूट, तो हम मानेंगे 2 ही रूट होता है, 2 रूट होता ही है, इसीलिए 1 1 2 रूट होगा। x इक्वल्स टू 1, x इक्वल्स टू 1, 2 इक्वल रूट्स। रूट्स आर रियल है, इक्वल है, बस। सो दिस इज द नेचर ऑफ रूट। देयर आर 3 नेचर्स ऑफ रूट। फर्स्ट इज रूट्स आर रियल एंड इनइक्वल। जब d 0 से बड़ा होगा, d छोटा होगा तो इमेजिनरी, d अगर इक्वल्स टू हुआ तो रूट्स रियल होंगे और इक्वल होंगे। सो पहला क्या था, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का सॉल्यूशन निकालना, यानी कि रूट्स निकालना। रूट्स निकालने के लिए 2 मेथड, पहला था फैक्टराइजेशन मेथड, सेकंड निकला फॉर्मूला मेथड। अब क्या होता है कि हम सीधे जाके रूट्स नहीं निकालेंगे, पहले इक्वेशन को पहचानेंगे, इसका रियल रूट्स है क्या, अगर है तो निकालेंगे, नहीं है तो नहीं निकालेंगे। अगर देखें कि इससे चेक किए कि ये इस टाइप का है कि d नॉट इक्वल्स टू 0, सॉरी d लेस देन 0, इसका मतलब क्या, इमेजिनरी रूट, वहीं पे अटक जाएंगे। रूट्स निकालने के लिए फॉर्मूला मेथड ना स्प्लिट मेथड कोई यूज नहीं करेंगे, है ना, क्योंकि क्वेश्चन दे देगा, हम सीधा क्या करें, अरे क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, चलो सोल्व करते हैं, है ना, सोल्व करते हैं बोल के सोल्व करने चलेंगे, फिर हम देखेंगे भी नहीं कि इसका डिस्क्रिमिनेंट क्या है। डिस्क्रिमिनेंट देखेंगे, अगर नहीं देखेंगे कंफ्यूज, पूरा चेक करते रहेंगे। फिर फॉर्मूला स्प्लिटिंग मेथड से नहीं होगा, फैक्टराइजेशन मेथड, तो हम क्या करें, फॉर्मूला यूज करेंगे, तो टाइम बर्बाद। तो इसीलिए रूट निकालना है, b स्क्वायर माइनस 4ac पहले निकाल लो, उसके बाद ही जानोगे कि रूट्स निकलेगा कि नहीं। तो इतना रखते हैं, बाद में नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे तो वहां क्वेश्चन सॉल्व करेंगे।